तो मनी प्रेजेंटेशन PhD वगैरह ऑब्वियसली डिपार्टमेंट तो देंगे नहीं उनको, उन्होंने जितना कर सकता उन्होंने मास्टर अगला स्टेशन सुखदेव विहार है। एवरीथिंग। नेक्स्ट स्टेशन इज सुखदेव विहार। ईशान वो बोलता है स्टार्टिंग से वैसा है वो जो दिव्यांगजन सबसे पहले जब और वरिष्ठ नागरिकों के लिए आरक्षण सीटों पर नाम है। आए थे जो उन्होंने अपना बदतमीज बच्चे थे क्या नंबर दिए थे इनफैक्ट वो भी अच्छा ही सब था, वो लोग पैसे खर्च किए हैं प्राइजेस एंड उन्होंने हर हिसाब से प्राइस दिए 5 स्टार सुखदेव विहार दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे, कृपया सावधानी